गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज लैब का स्कैन अलग ही निकला। सुबह कॉलेज आया तो एक ब्रश मिला जिसे मैं अपनी सूज की सफाई करके सोच रहा था आज लैब में एक्सपेरिमेंट कुछ नॉर्मल होगा, पर यहाँ तो चाय पत्ती का एक्सपेरिमेंट होगा। तो हमने भी 10 ग्राम चाय पत्ती तोड़ के रखा जैसे मम्मी किचन में तोड़ के रखती है। बस हमने थोड़ा साइंटिस्ट स्टाइल में तोड़ा, उसके बाद पाउडर बनाया, मतलब मैं ही असली ग्लेंडर निकला। फिर उसमें सोडियम कार्बोनेट मिलाया। भाई चाय में चीनी डालते हैं, ये क्या डाल दिया। 25 ml वाटर डाला, मुझे लगा थोड़ा पानी कम है और 50 ml ऐड कर दिया। बस फिर क्या, अब इसको गर्म करने लगे जैसे हॉस्टल में मैगी बनाते हैं। और जब फिल्टर पेपर से इसको छान रहे थे तो हमें लग रहा था एकदम चाय बनकर रेडी हो गया है गाइस। बस फर्क इतना है कि किसी में टेस्ट करने को हिम्मत नहीं है। तो गाइस आज का लैब था चाय पत्ती या केमिस्ट्री। आप कमेंट में बताना आपको कैसी चाय पसंद है, होटल वाली या मम्मी वाली। राधे राधे।